बिहार में अचानक मौसम का मिजाज बदल गया है। पटना में आसमान में काले बादल छा गए और तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश शुरू हो गई है। इस बारिश ने लोगों को भीषण गर्मी से राहत दी है, लेकिन मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है और लोगों को अपने घरों में रहने की सलाह दी है। बिहार के विभिन्न जिलों में तेज बारिश से करीब 32 लोगों की मौत हो गई। प्रशासन ने प्रभावित इलाकों में राहत कार्य शुरू कर दिए हैं और सावधानी बरतने की अपील की है। मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों तक भारी बारिश की संभावना जताई है और लोगों से सतर्क रहने की सलाह दी है। तो बड़ी खबर है, बिहार में मौसम का मिजाज बदला हुआ है। तस्वीरें आप टीवी स्क्रीन पर देख रही हैं। भारी बारिश से जनजीवन प्रभावित होता हुआ नजर आया है। आंधी, पानी और वज्रपात से 32 लोगों की मौत हुई है। मौसम विभाग ने भी इसको लेकर अलर्ट जारी किया है। भारी बारिश की तस्वीरें हैं, आंधी भी है और पानी के साथ और वज्रपात से 32 लोगों की मौत की खबर सामने आई है।